तो भाई लोग आज मैं मार्केट जा रहा था अपनी स्प्लेंडर से सब्जी लेने, और मैं अपनी गाड़ी को यहाँ खड़ा कर देता हूँ और सब्जी लेने चला जाता हूँ। और भाई मैं वापस आकर देखता हूँ तो मेरी गाड़ी यहाँ पर होती ही नहीं है। अरे भाई मेरी गाड़ी कहाँ ले जा रहा है तू? रुक जा। यहाँ पर तो भाई अच्छी अच्छी गाड़ियाँ खड़ी हैं। चलो ये वाली गाड़ी उठा लेता हूँ। अरे यार ये चोर तो बहुत दूर निकल गया। क्या आपने यहाँ पर कोई चोर देखा है? नहीं नहीं, मैंने कोई चोर नहीं देखा। अरे वाह, क्या ये सुपर बाइक आपकी है? नहीं नहीं, ये मेरी बाइक नहीं है, ये तो मैं उठा कर ले आया हूँ। कोई मेरी स्प्लेंडर चुरा कर ले गया। अरे कहाँ कहाँ से आ जाते हैं किसी की भी गाड़ी लेकर। अरे रुको तो। अरे यार भाई मैं इतनी अच्छी गाड़ी रखी हूँ मेरे पास और मैं सड़ी सी स्प्लेंडर ढूंढ रहा हूँ। मैं भी कितना बेवकूफ हूँ यार। वैसे लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब